All right, good morning students. So we are going to revise fourth chapter of the syllabus, that is business services. So what are business services? Those services, those facilities which are helpful in the running of a business. Business ko run karne ke liye, business ko aage grow karne ke liye hame kuch services ki zarurat padti hai, jinko hum kehte hain business services. What basically are services? How are they different from goods? Services are those intangible goods. Services kya hoti hai? Intangible goods hoti hai. Goods tangible hote hai, can be touched, can be seen, but services are intangible. These cannot be touched, these cannot be seen, these can only be experienced. Theek hai? So we are talking about business services. We are talking about business services. So there are many kind of services, but we have in our syllabus business services, which are helpful in the development of business. Transportation is one such service. Warehousing is another such service. Banking, insurance, all these are business services. So we have in our syllabus only banking and insurance. So let's talk about banking. What do you mean by bank? First of all, banks are commercial banks. So, kabhi bank aapke mind mein aaye, to ye mat sochna ki ye to hamare welfare ke liye bana hua hai, waisi institution hai. A commercial bank is a financial institution which performs two main functions: one of accepting deposits and another of advancing loans. Right? So why we call it commercial? Here, it's the main objective of bank is to earn profit. ठीक है, जब ये deposits accept करता है और उन deposits को के basis पर loan create करता है, in the process it is earning profit. So two main functions of commercial bank. Number one, accepting deposit. What kind of deposits do a bank accept? Follow? What are the various deposits? Okay. Fixed deposit, current deposit, saving deposit, or recurring deposit, and multiple option डिपॉजिट, जिसको हम क्या कहते हैं, MOD. ठीक है. सो फर्स्ट इज सेविंग डिपॉजिट्स. सेविंग डिपॉजिट्स इज जनरली ओपन बाय द स्मॉल सेवर. 16 स्टूडेंट्स अभी जनरली ओपन बाय द पब्लिक. हाँ, ओपन बाय द पब्लिक सैलरीड पीपल to inculcate the habit of small savings among the public. लोगों में small savings की habit. See, हम बात कर रहे हैं इंडिया के बर्थ की. India's birth took place when India got its independence. So क्योंकि तभी से हमारे nation builders के हाथ में हमारी country का control आया. ठीक है. तो सेविंग डिपॉजिट अकाउंट, उस टाइम पे लोगों में बैंकिंग हैबिट्स बिल्कुल भी डेवलप नहीं थी. दो कारण थे. एक, इंडिया में पॉवर्टी बहुत ज्यादा थी. ठीक है, लोगों की इनकम बहुत कम हुआ करती थी, तो इसीलिए बैंकिंग, बैंक आना जाना और इलिटरेसी भी बहुत ज्यादा होती थी, तो बैंकिंग हैबिट्स लोगों में बिल्कुल भी डेवलप नहीं थी. लेकिन जब अब आपने कंट्री को डेवलप करना है, उसके लिए फंड्स की जरूरत है. फंड्स कहाँ से आएंगे? आपके पास अपने प्राइवेट फंड्स तो इतने हैं नहीं है कि आप अपना बिजनेस खुद खोल सको. यू हैव टू रिलाय अपॉन दी लोन. लोन कहाँ से लोगे? बैंक से लोगे. बैंक लोन तभी दे पाएगा अगर बैंक के पास डिपॉजिट्स हैं. ठीक है, तो इसका सबसे इजी तरीका क्या होता है? सेविंग्स को मोबिलाइज करना. स्मॉल सेविंग्स को मोबिलाइज करना, यानी लोग एक दिन में एक रुपया भी अपने अकाउंट में डालेंगे, और जहां पर एक करोड़ की पॉपुलेशन होगी तो दिन में एक करोड़ रुपया आ जाएगा बैंक्स में, है ना.
तो इसीलिए सेविंग, स्मॉल सेविंग्स को मोबिलाइज करने के लिए, मोबिलाइज का मतलब होता है इकट्ठा करने के लिए, सेविंग डिपॉजिट अकाउंट सेटअप किए गए। तो सेविंग डिपॉजिट अकाउंट में लोग, कोई मिनिमम सेविंग्स नहीं है, मिनिमम अमाउंट नहीं है, ना ही कोई मैक्सिमम अमाउंट है। आप जितनी मर्जी अपने, जब मर्जी अपने पैसे उसमें डिपॉजिट करवा सकते हो। आप चाहो तो दिन में 1 रुपया, चाहो तो दिन में 10 रुपये, चाहो तो 100 रुपये, चाहो तो रोज 100 रुपये डिपॉजिट कराओ। कोई फिक्स्ड अमाउंट नहीं है, कोई रिस्ट्रिक्शन एज सच नहीं है, ठीक है। इसके साथ आपको एक चेकबुक की फैसिलिटी मिलती है, तो जब आप मर्जी चाहे इसमें से अपने पैसे विदड्रॉ करा सकते हैं। तो इसीलिए इसको हम चेकेबल डिपॉजिट भी कहते हैं, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि सेविंग अकाउंट खोल लिया तो आप दिन में 20 बारी जाके विदड्रॉल करो या 20 बारी जाके डिपॉजिट करवाओ। नो, देयर आर सर्टन रिस्ट्रिक्शंस। एंडलेस टाइम्स आप सेविंग अकाउंट में जाके पैसे नहीं जमा करा सकते और ना ही उसमें से विदड्रॉल करा सकते हो। आपको एक मिनिमम बैलेंस अपने सेविंग अकाउंट में हमेशा रखना होता है, विच इज दीज डेज आई गेस 1000 रुपीज इन अर्बन एरियाज एंड 300 रुपीज इन रूरल एरियाज, ठीक है। बैंक्स गिव सर्टन इंटरेस्ट ऑन योर डिपॉजिट्स इन सेविंग अकाउंट। तो नॉर्मली 3% आजकल चल रहा है, बैंक जितना भी आपका अकाउंट में पैसे हैं क्वार्टरली उसके ऊपर 3% इंटरेस्ट आपको दे देता है, सो दैट यू पीपल आर इनकरेज्ड टू कीप योर मनी इन बैंक्स। अगर आपको बैंक बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं देगा, इवन दो इंटरेस्ट रेट्स हैव डिक्लाइंड ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, जैसे जैसे इकोनॉमी में चेंजेस आते हैं इंटरेस्ट रेट फ्लक्चुएट होता है। जब मैं पुरानी बात कर रही हूँ, आज से 50 साल पहले की अगर हम बात करें तो सेविंग के ऊपर इंटरेस्ट 7% 8% हुआ करता था। दीज डेज इट हैज बीन रिड्यूस टू जस्ट 3%, ठीक है। तो अगर आपको बिल्कुल भी सेविंग इंटरेस्ट नहीं देंगे तो आप अपनी सेविंग्स इसमें नहीं रखेंगे, ठीक है। नाउ सेकेंड टाइप ऑफ डिपॉजिट इज करंट डिपॉजिट अकाउंट, जनरली ओपन बाय द बिजनेसमैन सो एज टू फेसिलिटेट बिजनेस ट्रांजेक्शंस। हियर द मोटिव ऑफ ओपनिंग द अकाउंट इज नॉट मोबिलाइज सेविंग्स। जब कोई करंट अकाउंट खोलता है तो उसके पीछे उसका ये लॉजिक नहीं है कि चलो धीरे धीरे करके स्मॉल सेविंग्स करके बड़ी सेविंग्स हो जाएंगी, फ्यूचर सवर जाएगा, अच्छी सेविंग्स हो जाएंगी। नहीं, ये जनरली बिजनेसमैन खोलते हैं अपनी डेली ट्रांजेक्शंस जो हैं, बिजनेस ट्रांजेक्शंस हैं, उनको फैसिलिटेट करने के लिए। क्योंकि बिजनेस में डेली आपको किसी को चेक काट के देना है, किसी का चेक आया है वो डिपॉजिट कराना है। सेविंग में अगर ऐसा आप न्यूमरस ट्रांजेक्शंस करोगे तो आपको बैंक कह देगा नहीं, अब नहीं हम कोई चेक एक्सेप्ट करेंगे, अब कोई विदड्रॉल नहीं होगा। लेकिन करंट में ऐसा नहीं है, करंट में कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है नंबर ऑफ विदड्रॉल्स या डिपॉजिट्स के ऊपर। इसीलिए अगर आपको बिजनेस करना है, बिजनेस की ट्रांजेक्शंस करनी है, तो यू नीड टू ओपन करंट डिपॉजिट अकाउंट। सेकेंडली, करंट डिपॉजिट अकाउंट होल्डर गेट्स वन फैसिलिटी कॉल्ड एज बैंक ओवरड्राफ्ट, ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी। ऐसा नहीं है कि मैं आज जाके करंट अकाउंट खोल लूं और मेरे को ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी ऑटोमेटिकली मिल जाएगी। आई हैव टू अप्लाई फॉर इट एंड आई हैव टू बी अ गुड क्लाइंट ऑफ द बैंक। बैंक मेरी गुडविल देखेगा, मेरी क्रेडिट वर्दीनेस देखेगा और फिर उसके बेसिस पर मुझे ओवरड्राफ्ट की फैसिलिटी देगा। व्हाट डू यू मीन बाय ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी? क्या होती है ओवरड्राफ्ट? दैट अकाउंट होल्डर कैन विदड्रॉ अमाउंट मोर देन द बैलेंस इन हिज अकाउंट, ठीक है। क्योंकि मैंने कहा बिजनेसमैन डेली इतनी ट्रांजेक्शंस करता है तो कई बारी उसके पेमेंट्स ज्यादा चली गई और चेक लगा नहीं, दूसरी पार्टी ने चेक भेजा नहीं या लगा नहीं या उसने कहा 2 दिन बाद लगाना, पोस्ट डेटेड चेक दे दिया, ठीक है। तो आपको इमीडिएट पेमेंट करनी है, आपके अकाउंट में 50,000 रुपए शॉर्ट पड़ रहे हैं, तो इफ यू हैव अवेल्ड ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी तो, और 50,000 का ओवरड्राफ्ट आपको मिला हुआ है, तो अगर आप चेक काट के दे दोगे ओवर एंड अबव 50,000, आपके अकाउंट में 50,000 है, आपको 1 लाख की पेमेंट करनी है। करंट अकाउंट में कोई मिनिमम अकाउंट भी, मिनिमम अमाउंट भी रखने की जरूरत नहीं होती नॉर्मली, और करंट अकाउंट के ऊपर बैंक आपको इंटरेस्ट नहीं देता है, देता भी है तो नॉमिनल देता है।
क्योंकि बैंक कहते हैं मैं तो आपके काम कर रहा हूं, मैं आपको इंटरेस्ट किस बात का दूं, आपके पैसे तो फ्लोटिंग है, फिक्स्ड थोड़ी ना, आ रहे हैं जा रहे हैं आ रहे हैं जा रहे हैं, मैं उनको यूज नहीं कर पा रहा। यहाँ पे इंटरेस्ट क्यों मिल रहा है? क्योंकि बैंक इस पैसे को यूज कर सकता है, ठीक है, और करता भी है, इनके बेसिस पर ही वो लोन देता है। लेकिन करंट अकाउंट होल्डर का तो मनी आ रही है जा रही है, ठीक है, इसीलिए उसके ऊपर कोई इंटरेस्ट वो नहीं देता। ओके, सो यू हैव 50,000 रुपीज इन योर अकाउंट एंड यू वॉन्ट टू गिव द पेमेंट ऑफ 1 लाख रुपीज। आपने 1 लाख का चेक काट के दे दिया, लेकिन आपके अकाउंट में कितने हैं? 50,000 है। पर अगर आपने 50,000 की ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी ली हुई है तो उस केस में आपका चेक डिसऑनर नहीं होगा। यू नो द मीनिंग ऑफ डिसऑनरिंग ऑफ चेक? बाउंस मींस डिसऑनर, फिर डिसऑनर मींस बाउंस। तो बस ठीक है, समझ आ गया? ओके, मास्क पहनो, ठीक है। यानी आपका चेक डिसऑनर होने का मतलब आपके अकाउंट में पैसे नहीं है, तो ये अकाउंट कैश में कन्वर्ट नहीं होगा, ठीक है। लेकिन जब आपने ओवरड्राफ्ट की फैसिलिटी ली है तो एक तो आप अपनी मतलब लिमिट ओवर एंड अबव यूज कर सकते हो, दूसरा आपका चेक भी डिसऑनर नहीं होगा, ठीक है। अब बात ये होती है कि इसके ऊपर जो ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी मिल रही है वो आपको फ्री में मिल रही है? 50,000 रुपये आपने ओवर एंड अबव विदड्रॉ किए, लेट अस से 10 दिन बाद आपका चेक लगा, 10 दिन बाद आपने वो 50,000 बैंक को वापस किए, तो बैंक आपसे कुछ नहीं चार्ज करेगा, इंटरेस्ट चार्ज करेगा जितनी अमाउंट विदड्रॉ की है उसके ऊपर और जितने दिन के लिए की है उसके ऊपर। अगर आपकी ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी 50,000 तक है बट यू हैव विदड्रॉन ओनली 25,000, तो आपको किसके ऊपर इंटरेस्ट पड़ेगा? 25,000 के ऊपर। क्लियर है? ठीक है। नेक्स्ट इज रेकरिंग डिपॉजिट, रेकर बार बार होना। तो रेकरिंग डिपॉजिट अकाउंट इज अ वेरी गुड इंस्ट्रूमेंट फॉर रेगुलर सेविंग्स। आप एक सैलरीड पर्सन हो, ठीक है, और आप बहुत एक्स्ट्रावेगेंट हो, या कोई भी रीजन है, आप अपने फ्यूचर सेव करना चाहते हो, फ्यूचर के लिए सेविंग्स करना चाहते हो, आपको लगता है अकाउंट में पैसे रहेंगे तो मैं कभी ना कभी खर्च दूंगा, ठीक है, या मेरे घर में पैसे पड़े रहेंगे लॉकर में, मैं खर्च दूंगा। सो व्हाट डू यू डू? आपने सोचा कि आप महीने का 5,000 रुपए आराम से निकाल सकते हो फॉर 5 ईयर्स, तो आपने बैंक में गए, आपने कहा मुझे एक रेकरिंग डिपॉजिट अकाउंट खोलना है। द फर्स्ट क्वेश्चन बैंक विल आस्क इज फॉर हाउ मच अमाउंट? सो यू टोल्ड हिम फॉर 5,000 पर मंथ। सेकेंड क्वेश्चन ही इज गोना आस्क इज फॉर हाउ मेनी ईयर्स? आप चाहो तो 1 ईयर का खोल लो, आप चाहो तो 2 साल का, 5 साल का खोल लो, 10 साल की RD खोल लो, जितने साल के लिए भी आप खोलोगे और जितनी अमाउंट की खोलोगे आपको उतनी अमाउंट पर मंथ डिपॉजिट करानी पड़ेगी अपने इस अकाउंट में। रेकरिंग है ये, यू हैव टू डिपॉजिट दिस अमाउंट एवरी मंथ फॉर द पीरियड ऑफ स्पेसिफाइड पीरियड ऑफ टाइम, जितने के लिए आपने अकाउंट खोला है। आफ्टर द मैच्योरिटी ऑफ 5 ईयर्स यू विल गेट द लमसम अमाउंट। कितनी बनेगी आपकी यहाँ पे 5 साल? 60,000 साल का हो गया, 60,000 इंटू 5, 3 लाख रुपए प्लस इंटरेस्ट देयर ऑन, जितना इंटरेस्ट बनेगा वो आपको लमसम अमाउंट वापस मिल जाएगी आफ्टर द एक्सपायरी ऑफ 5 ईयर्स। इसके ऊपर जो इंटरेस्ट है इट इज मोर एज कंपेयर टू सेविंग, क्योंकि सेविंग में कुछ फिक्स्ड अमाउंट नहीं है। यहाँ पे आपको पता है हर महीने डिपॉजिटर ने आपके अकाउंट में 5,000 रुपए जमा कराने हैं, ठीक है, ये हो गया रेकरिंग डिपॉजिट। नेक्स्ट इज फिक्स्ड डिपॉजिट। सो फिक्स्ड डिपॉजिट नाम से ही पता चल रहा है, इसको हम टर्म डिपॉजिट भी कह देते हैं, टाइम डिपॉजिट भी कह देते हैं। चलो यहीं से एग्जाम्पल ले लेते हैं, आपके पास 3.5 लाख रुपए हो गए, RD मैच्योर हुई, 3.5 लाख रुपए हो गए। अब आपका कुछ लेने वाला ऐसा नहीं है, आपको पैसों की जरूरत नहीं है, तो आप क्या करोगे? आप इन 3.5 लाख का फिक्स डिपॉजिट अकाउंट खोल दोगे FD से, फॉर अगेन फॉर द पीरियड ऑफ 5 ईयर्स।
चाहो तो 45 डेज की खोल लो, चाहो तो 3 महीने की खोल लो, चाहो तो 1 साल की खोल लो, 5 साल की खोल लो, 10 साल की खोल लो, आपके ऊपर है। ठीक है, तो फिक्स्ड मतलब आपने ये अमाउंट फिक्स्ड करा दी, राइट, ये अमाउंट फिक्स्ड करा दी, तो आपको एक इसके बदले एक रिसीट मिलेगी जिसको कहते हैं फिक्स्ड डिपॉजिट रिसीट। नॉर्मल लैंग्वेज में इसको क्या कहते हैं? FDR। इसमें आपको मिलता है पासबुक और चेकबुक, इसमें भी आपको मिलती है पासबुक एंड चेकबुक, इसमें आपको सिर्फ पासबुक मिलेगी, चेकबुक नहीं मिलेगी। क्यों? आप विदड्रॉ नहीं करवा सकते, इसमें आपको मिलेगी एक रिसीट, इस तरह की एक इतना को पेपर होता है, ठीक है, A4 से थोड़ा छोटा पेपर होता है, जिसके ऊपर वो बैंक का लोगो वगैरह, बैंक का सब कुछ, और लिखा होता है कि इस नाम की इतने अमाउंट की FD इस डेट को करी गई है और इतने इंटरेस्ट पे की गई है और इस टाइम पे ये मैच्योर होगी और इतनी मैच्योरिटी अमाउंट डिपॉजिटर को मिलेगी। तो जब इसकी डेट ऑफ मैच्योरिटी आएगी, आप ये FDR लेके बैंक के पास चले जाइए, बैंक उसी टाइम आपके अकाउंट में अमाउंट क्रेडिट कर देगा। क्लियर? सो फॉर अ फिक्स्ड पीरियड ऑफ टाइम आप इसके अगेंस्ट चाहो तो मैच्योरिटी से पहले लोन भी ले सकते हो, अगर आपको पैसों की जरूरत पड़ गई, यू कैन अवेल लोन, और यू कैन इवन आप छोड़ भी इन द मीन टाइम तुड़वा सकते हो उसको, तो उस टाइम पे आपको यू हैव टू फॉरगो इंटरेस्ट, सर्टेन अमाउंट ऑफ इंटरेस्ट, एक पेनालिटी भी नहीं आपको, नेचुरली जब आप तुड़वा रहे हो मैच्योरिटी से पहले तो यू विल हैव टू फॉरगो इंटरेस्ट। क्लियर? ओके, लास्ट टाइप ऑफ डिपॉजिट, मल्टीपल ऑप्शन डिपॉजिट, इट इज अ मिक्सचर ऑफ सेविंग एंड फिक्स्ड डिपॉजिट। इसमें क्या होता है, आप इंस्ट्रक्शंस देते हो अपने बैंक को कि अगर आपके सेविंग अकाउंट में इस एक मिनिमम अमाउंट, एक स्पेसिफाइड लिमिट आप बता देते हो, लेट अस से आपने कहा 50,000 रुपए, तो अगर आप बैंक को इंस्ट्रक्शंस देते हो कि अगर मेरे सेविंग अकाउंट में 50,000 से ज्यादा अमाउंट आती है तो ओवर एंड अबव अमाउंट मेरी फिक्स डिपॉजिट में आप कन्वर्ट कर दीजिए। ठीक है, यू गिव स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शंस टू द बैंक टू कीप ओनली अ स्पेसिफाइड अमाउंट ऑफ मनी इन योर सेविंग अकाउंट एंड ट्रांसफर रेस्ट ऑफ द अमाउंट टू योर फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट। उससे क्या होगा, बाकी 50,000 आपके सेविंग अकाउंट में रहेंगे, आप जब मर्जी चाहो विदड्रॉ कर सकते हो, लेकिन जो 50,000 से अबव वाली अमाउंट है वो फिक्स्ड हो जाएगी, दोनों के ऊपर इंटरेस्ट अलग अलग मिलेगा, जो 50,000 सेविंग में पड़े हैं उसके ऊपर कम इंटरेस्ट रेट मिलेगा, लेकिन जो 50,000 के ऊपर है उसके ऊपर आपको फिक्स्ड वाला इंटरेस्ट मिलेगा। एक ये फायदा हो गया, दूसरा फायदा एक सेफ्टी का इंस्ट्रूमेंट आ गया, क्योंकि हम देखते हैं कि आजकल कितने साइबर क्राइम्स होते हैं, आपके अकाउंट को लोग हैक करके और उसमें से पैसे विदड्रॉ कर लेते हैं, या अगर आपका डेबिट कार्ड गिर जाता है, मिसप्लेस हो जाता है, तो आपका कोई पिन क्रैक करके उसमें से पैसे विदड्रॉ करा लेता है। तो अगर आपने एक मिनिमम अमाउंट रखी हुई है 50,000, तो आपका मैक्सिमम लॉस 50,000 का होगा, बाकी तो फिक्स्ड में है। दूसरा फायदा इसका ये होता है कि अगर सपोज करो आपको याद नहीं रहा कि आपके अकाउंट में कितने पैसे हैं और आपने 70,000 का चेक काट के दे दिया, अब आपके सेविंग अकाउंट में कितने हैं 50,000, आपने चेक कितने का दे दिया 70,000 का, चेक डिसऑनर हो जाएगा, अगर सेविंग अकाउंट होता तो डिसऑनर हो जाता ना, लेकिन इस केस में मल्टीपल ऑप्शन में ये डिसऑनर नहीं होगा, बैंक देख लेगा कि ये अकाउंट जो है मॉड है और इसके फिक्स्ड डिपॉजिट में 20,000 रुपए पड़े हुए हैं, तो वो फिक्स्ड में से इधर ट्रांसफर करके उसका चेक जो है ऑनर कर देगा। सिक्योरिटी क्या? वो नहीं करवा सकता ना, क्योंकि वो मैसेज आ जाएगा कि फिक्स्ड है इतनी अमाउंट फिक्स्ड, चेक डिसऑनर हो जाएगा, ATM से नहीं विदड्रॉ। ठीक है, मैंने पहले ही कहा कि पिन उसने क्रैक कर लिया, मैंने बोला ना,
ठीक है, ऑल राइट। देन बैंकिंग सर्विसेज, ये थी डिपॉजिट्स। उसके अलावा बैंक आपको कौन कौन सी सर्विसेज देता है? सबसे पहले बैंक ड्राफ्ट। व्हाट इज अ बैंक ड्राफ्ट? इट्स अ फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट विद द हेल्प ऑफ विच मनी कैन बी रिमिटेड फ्रॉम वन पर्सन टू अनदर और फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर, एक जगह से दूसरी जगह। सी नाउ द ऑनलाइन फैसिलिटीज आर अवेलेबल, आरटीजीएस है, नेफ्ट है, लेकिन जो बैंक ड्राफ्ट है वो सबसे पुराना इंस्ट्रूमेंट है। ठीक है, तो बैंक ड्राफ्ट क्या होता है, मैंने आपको पहले भी बताया था, आपको एक जगह से दूसरी जगह, आपका फ्रेंड जो है या आपका ब्रदर जो है वो दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा है, आपने उसकी फीस भेजनी है। ठीक है, तो दिल्ली यूनिवर्सिटी को आपने 2.5 लाख रुपया भेजना है, आप कैसे भेजोगे? आप ड्राफ्ट, आप अपने बैंक में जाओगे, यहाँ पे आप 2.5 लाख रुपया उसको दोगे। ठीक है, वो 2.5 लाख रुपया आपसे लेके ड्राफ्ट बना देगा। ड्राफ्ट वर्ड किससे बना बेटे? ड्रॉ। बैंक ड्राफ्ट मींस यू कैन ड्रॉ द स्पेसिफाइड अमाउंट ऑफ मनी फ्रॉम दिस पर्टिकुलर बैंक। तो हम, आपका बैंक है SBI, दिल्ली यूनिवर्सिटी जो है उसका बैंक है OBC, तो आपने यहाँ पे ड्राफ्ट अपने बैंक से बनवाया और OBC के फेवर में बनवा दिया। ठीक है, आपने 2.5 लाख रुपए दिए प्लस बैंक कुछ कमीशन चार्ज करता है। मैंने पहले ही बताया बेटे, बैंक क्या है? कमर्शियल इंस्टीट्यूशन है, वो आपकी सोशल सर्विस के लिए नहीं खुला, तो अगर वो आपको सर्विस दे रहा है उसके लिए उसने कमीशन चार्ज करनी है, तो उसने कुछ कमीशन चार्ज की, आपको 2.5 लाख का ड्राफ्ट बना के दे दिया। आप ये 2.5 लाख रुपया अपने भाई को बाय पोस्ट भेज दोगे, ठीक है, या दिल्ली यूनिवर्सिटी में भेज दोगे। अब आप बोलो मैम रास्ते में मिसप्लेस हो जाए तो, आप यहाँ आप बोलो कि मैम चेक काट के दे दो, इसमें क्या है? वो चेक वहां से विदड्रॉ करा लेगा। पहली बात, पहले टाइम पे जब ड्राफ्ट की फैसिलिटी होती थी, चेक जिस ब्रांच का चेक है उसी जगह विदड्रॉ हो सकता था। दूसरी बात, चेक जो है वो इट किसी के हाथ लग गया, बेयरर चेक है अगर, तो वो उसको इन कैश करा सकता है, तो उसमें रिस्क है। ड्राफ्ट जिसके मर्जी हाथ लग जाए, अगर वो बैंक में ले भी जाएगा ना ड्राफ्ट, तो वो उसी के अकाउंट में जाएगा जिसका नाम वहां लिखा हुआ है, दिल्ली यूनिवर्सिटी OBC, वहीं उसी के अकाउंट में जाएगा। तो कोई जिसके हाथ में लग गया, कोई फ्रॉड है, उसका कोई फायदा नहीं होने वाला। तो आपने उसको ड्राफ्ट भेज दिया। अब जिसकी जो पर्सन या आपने यूनिवर्सिटी में भेजा, यूनिवर्सिटी का एक पर्सन अपने बैंक में जाएगा, ड्राफ्ट प्रेजेंट करेगा और उतनी अमाउंट उसको मिल जाएगी या उसके अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगी। सो इन दिस वे मनी गॉट रिमिटेड फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर एंड फ्रॉम वन पर्सन टू अनदर, इसको बोलते हैं बैंक ड्राफ्ट। ठीक है, बैंक ओवरड्राफ्ट मैंने बता दिया, डिफरेंस पता है ना दोनों में, ड्राफ्ट और ओवरड्राफ्ट में। ओके, सो अनदर टाइप ऑफ सर्विसेज आर RTGS, रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट। अगेन दिस इज अ मैकेनिज्म टू ट्रांसफर फंड्स, रिमिट फंड्स फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर, एंड By using this facility RTGS, funds can be transferred from one place to another place in real time. In real time means same time, simultaneously. अभी आप बैंक गए, आपने कहा ये मेरे भाई के अकाउंट में RTGS करनी है 1 लाख रुपए की। ठीक है, आपके वो जो कंप्यूटर पे बैठा हुआ पर्सन, उसने कुछ ट्रांजेक्शन करी, साइन करे एंड सो ऑन। इमीडिएटली आपके ब्रदर का फोन आ जाएगा कि मेरे अकाउंट में पैसे आ गए, रियल टाइम पे ट्रांसफर हो जाते हैं फंड्स। ग्रॉस सेटलमेंट होती है, ग्रॉस मतलब जैसे ही ट्रांजेक्शन बैंक के पास आई, आप बैंक के पास गए, बैंक आपको वेट नहीं कराएगा, बैंक कहेगा अच्छा RTGS करनी है, ये लो अभी उसी टाइम पे हो जाएगी और 1-to-1 बेसिस पर हो जाएगी। गॉट इट? बट RTGS के लिए फंड्स मिनिमम अमाउंट 2 लाख होने चाहिए। If you have to remit minimum amount of 2 lakh rupees. अब आप बोलो मैम ये क्या बात हुई, अब फीस ही 1.5 लाख है तो हम क्या करें, RTGS थोड़ी ना करवा सकते हैं, तो क्या करें? तो उस केस में यू कैन ट्रांसफर फंड
but using the facility of NEFT, National Electronic Fund Transfer. लेकिन उसमें और RTGS में फर्क, एक तो अमाउंट का फर्क हो गया, RTGS 2 लाख से ज्यादा होगी, NEFT 2 लाख से कम होगी. जो NEFT है उसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा. जब आप NEFT कराने जाओगे तो आपको एम्प्लॉई बोलेगा ठीक है आप घर जाओ, थोड़ी देर में आपके अकाउंट में आपके जो पैसे हैं वो ट्रांसफर हो जाएंगे. अब क्यों नहीं रियल टाइम पे हुई? क्योंकि यहाँ पे बैंक वेट करता है कि और भी कोई NEFT कराने आएंगे तो हम कलेक्टिव करेंगे. ठीक है, इसमें बंचिंग होती है ट्रांजेक्शन्स की, ट्रांजेक्शन्स की नेटिंग होती, इकट्ठी करते हैं पहले ट्रांजेक्शन्स को, ठीक है, उसके बाद NEFT की जाती है. कुछ ट्रांजेक्शन्स जब इकट्ठी हो जाती हैं तब वो ट्रांजेक्शन की जाती है. ठीक है, तो ये रियल टाइम में नहीं होती है. गॉट इट? सो ये डिफरेंस है NEFT और RTGS में. सो आपके आपको केस स्टडीज आ सकती हैं कि सो एंड सो पर्सन था, उसने इतनी अमाउंट ट्रांसफर करवाई, ठीक है, और उसी टाइम पे उसके अकाउंट में पहुंच गई. बताओ कौन सी सर्विस की बात की जा रही है? मैंने अमाउंट तो बोली नहीं. ठीक है, तो अगर 50,000 की करी और शाम तक पहुंची NEFT, ठीक है, एक पर्सन है उसको इतने पर अमाउंट की जरूरत है लेकिन उसके अकाउंट में इतने पैसे हैं, उसने करंट अकाउंट खोला हुआ है लेकिन फिर भी उसने चेक काट के दिया और उसका चेक डिसऑनर नहीं हुआ, ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी. ठीक है, सो इस तरह की केस स्टडीज आपको रिकॉग्नाइज करने के लिए आ सकती हैं. ओके, टुमारो वी विल बी स्टार्टिंग विद द कॉन्सेप्ट. अच्छा, ई बैंकिंग इलेक्ट्रॉनिक बैंकिंग है. ठीक है, जब हम बैंक इंटरनेट के थ्रू बैंकिंग ट्रांजेक्शन करते हैं उसको बोलते हैं ई बैंकिंग. इसके जो बेनिफिट्स हैं वो बहुत इजी, 24/7/365 days बैंकिंग चलती है, कन्वीनियंस है. ठीक है, तो इस तरह की एडवांटेजेस आप खुद कर लोगे. टाइप्स ऑफ डिजिटल पेमेंट्स, व्हाट आर द वेरियस टाइप्स ऑफ डिजिटल पेमेंट्स? फर्स्ट आर कार्ड्स विच इंक्लूड्स डेबिट कार्ड्स एंड क्रेडिट कार्ड. व्हाट्स द बेसिक डिफरेंस बिटवीन द टू? डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड में डिफरेंस क्या होता है? ओके, तो डेबिट कार्ड के लिए आपके अकाउंट में पैसे होने से चाहिए. जब आप डेबिट कार्ड यूज करते हो तो आपके अकाउंट में से पैसे डेबिट हो जाते हैं. ठीक है, लेकिन क्रेडिट कार्ड के लिए आपका अकाउंट में पैसे होने जरूरी नहीं है. यू आर अवेलिंग द क्रेडिट फैसिलिटी फ्रॉम द बैंक से फॉर 40 days. आफ्टर 40 days यू नीड टू डिपॉजिट द मनी विच हैज बीन यूज्ड और विदड्रॉन फ्रॉम द बैंक. ठीक है, ऑल राइट, सो रेस्ट वी विल डू टुमारो. दैट्स ऑल फॉर टुडे.